देखो, खाना बनाने का भी सीमा होता है। अरे मेरा मतलब ये सीमा नहीं यार, मेरा मतलब लिमिट होता है। मैं खाने को कुछ नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन इनका बनाया हुआ खाना जानवर भी ना खाए। अब चलते हैं उस लोकप्रिय पकवान पे जिसे बनाने के लिए एक बावर्ची नहीं, साइंटिस्ट का दिमाग चाहिए। मैगी। मैगी बनाना उतना ही मुश्किल है जितना अंबानी के लिए पैसा कमाना। तो भाई लोग, वीडियो को शुरू करते हैं। एडिटर, इंट्रो बजा। अरे मैं तो भूल गया यार, एडिटर भी मैं ही हूँ। चलो मैं ही बता देता हूँ। तेरा बबूगा लुंगी में केला मिलेगा, हमसे भिड़ेगा झमेला मिलेगा, बड़ा ठेला मिलेगा, तेरा चच्चा का आंगन। आज बन रही है आपके लिए स्पेशल चीजी लिक्विड मग मैगी। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। बस ट्राई करते रहते कुछ ना कुछ नया। इसमें आ गया चीज। हम रोज 50 नए मरीज देख रहे हैं। महीने में करीब 80 से 90% मुंह के कैंसर मग मैगी खाने से होते हैं। ये मुकेश की कहानी है। मेरा नाम मुकेश है। मैंने 20 साल मैगी खाया है। अब मुझे कैंसर हुआ है और ऑपरेशन होने वाला है। शायद मैं इसके आगे बोल नहीं सकूंगा। अफसोस, मुकेश बच नहीं सका और वो बस 24 साल का था। अगर आप लोगों को भी ऐसा खाना खाने का चुल मच रहा हो तो प्लीज स्वास्थ्य बीमा जरूर करवाना, क्योंकि ये खाना नहीं खतरा है। ओके स्टार्ट। नूडल्स से मुंह धोए जा रहे हैं। ये बिना सूंड का हाथी साला जितना खा रहा है उससे ज्यादा तो गिरा रहा है। चीता के इतने तेज पैर नहीं चलते जितना तेज इनका मुंह चल रहा है। ये फूड चैलेंज नहीं, कुदरत को चैलेंज है। अभी उसमें हक दो। भोसड़ी के ये खाना खाने से मैं अच्छा मरना पसंद करता हूँ। इतना ही नहीं, हमारे थगेश भाई भी है ये खाने की शौकीन। थगेश भाई, आपसे ये उम्मीद नहीं थी। ये तो पिज्जा है। तो आखिर में ये देखने के बाद भी अगर आप ये खाना खाते हो तो खाओ यार, मेरा बाप का कुछ थोड़ी जा रहा है। बस बीमार होके अपना बाप का पैसा मत उड़ाना। चला जा भोसड़ी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। तो आप लोग करते नहीं हो, प्लीज कर दो यार, बहुत मेहनत कर रहा हूँ यार, मैं कुछ तो कर दो। तो स्टे ट्यून्ड।